ਪਾਰੇ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇ ਮਾਰੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਰੂ ਨਾਮ ਚਾਰ ਪੁਸ਼ਤਾ ਤੋਂ ਇਹ ਝੂਠ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਉਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਝੂਠ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਬਾਤਲ ਦਾ ਬਾਤਲ ਮੈਨੇ ਝੂਠ ਝੂਠ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖੋਲੀ ਹੋਈ ਮੁੱਦਤ ਹਾ ਬਖਾਤਰ ਮੇਂ ਗੁਜਸਤ ਇਹ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਬਾਤਲ ਦਾ ਪਰ ਤਰਫ ਬਾਇਦ ਸਾਖ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਹੋ ਸੰਭਾਲੀ ਮੇਰੇ ਮਨ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਕਿ ਕਿਤੇ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹਤ ਅਦਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਦੁਕਾਨ ਖੋਲੀ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਬਲ ਪਾ ਉਹ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਕਾਨੂੰਨੇ ਕੁਦਰਤ ਉਸਨੇ ਮਿਸਾਲ ਹਰ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕਰ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮਨੁੱਖਾ ਨਾ ਇਹਨੇ ਗਲਤੀ ਕੀ ਕੀਤੀ ਇਹਨੇ ਇਸ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦੀ ਨਦੀ ਨੂੰ ਬਲ ਮਾਰ ਕੇ ਰੋਕਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਰੋਕਿਆ ਕਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦੇ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਵੇਗਾ ਤੇ ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਕੌਣ ਦੱਸੇਗਾ ਇਸਨੇ ਬੰਨ ਮਾਰ ਕੇ ਪਰ ਇਹ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਬਾਖੜੇ ਡੈਮ ਨੂੰ ਬੰਨ ਮਾਰ ਕੇ ਉਸਦੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਪਰ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨੇ ਕੁਦਰਤ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਰੋਕ ਸਕਦਾ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਆਬਸ਼ਰ ਬਣ ਕੇ ਡਿੱਗੇਗਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਐਸੀ ਬਲੰਡਰ ਮਿਸਟੇਕ ਕਰਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਉਸ ਨੂੰ ਖਮਿਆਜ਼ਾ ਭੁਗਤਣਾ ਪੈਂਦਾ ਇਸਨੇ ਰੁਕਾਵਟ ਬਣਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਇਸਨੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਪਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਗਿਆ ਕਾਨੂੰਨ ਕੁਦਰਤ ਕੀ ਹੈ ਪਿੱਛੇ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਬਦੀਲੀ ਆਉਣੀ ਹੈ ਕਾਨੂੰਨ ਕੁਦਰਤ ਹੈ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਹੁਣ ਜੰਗਾਂ ਵੀ ਲੜਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗਾ ਤੇ ਘੋੜੇ ਵੀ ਰੱਖ ਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗਾ ਤੇ ਫੌਜਾਂ ਵੀ ਲੜਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ 12 ਫੁੱਟ ਉੱਚਾ ਸਥਾਨ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਇਤਿਹਾਸ ਚੱਲਦਾ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜਹਾਂਗੀਰ ਦੇ ਥਾਂ ਜਹਾਂਗੀਰ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਆ ਗਿਆ ਆਲਮਗੀਰ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਇਸਨੇ ਫਿਰ 11 ਨਵੰਬਰ 1675 ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਸਾਦਰ ਕੀਤਾ ਇਹ ਜਦੋਂ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਹੁਕਮ ਪਹੁੰਚਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੇਰੇ ਦਾਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਦਾਂ ਦੀ ਹਮਾਕਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਅੱਜ ਤੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਖਾਨ ਉਸੇ ਕਦਮ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮ ਤੇ ਟੁਰੇ ਆ ਤੇ ਤੂੰ ਵੀ ਉਹੀ ਹਮਾਕਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਨੇ ਵੀ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਜਵਾਬ ਦਿਆਂਗਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਫੌਜਾਂ ਵੀ ਰੱਖੀਆਂ ਘੋੜੇ ਵੀ ਰੱਖੇ 14 ਜੰਗਾਂ ਲੜੀਆਂ 14 ਅੰਦਰੀ ਜਿੱਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਵੀ ਸਾਜਿਆ ਤੇ ਅਨੰਦਪੁਰ ਵੀ ਸਾਜਿਆ ਤੇ ਨਗਾੜਾ ਵੀ ਵਜਾਇਆ ਤੇ ਦਸਤਾਰਾਂ ਵੀ ਸਜਾਈਆਂ ਦਸਤਾਰ ਸਜਾਈ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੇਰੇ ਸਿੰਘ ਦੁਮਾਲੇ ਸਜਾਉਣਗੇ ਔਰ 14 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦਾ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਕਰਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਰੋਜ਼ ਸੰਘਾਸਣ ਤੇ ਬਹਿੰਦੇ ਸਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਉਸ ਦੀ ਗੱਲ ਦਾ ਇੱਦਾਂ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਅਕਬਰ ਸਲਨਾਮ ਸ਼ੇ ਪਹਿਲਾਂ ਰਾਜਧਾਨੀ ਲਾਹੌਰ ਹੁਣ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦਿੱਲੀ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾਦਾ ਜਹਾਂਗੀਰ ਇੱਧਰ ਦਾਦਾ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਹੁਣ ਪੋਤਰਾ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਤੇ ਇੱਧਰ ਪੋਤਰਾ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹਦਾ ਇਹ ਟਕਰਾਓ ਚੱਲਦਾ ਆਇਆ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬਾਬਰ ਕੇ ਬਾਬੇ ਕੇ ਦੋ ਆਪ ਕੀਏ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਦੋ ਪੈਰਲਲ ਲਾਈਨਾਂ ਕਦੇ ਆਪਸ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨਾ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਚੱਲੀ ਬਾਬੇ ਕਿਆਂ ਦੀ ਤੇ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਚੱਲੀ ਬਾਬਰ ਕਿਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜ਼ੁਲਮ ਆਇਆ ਸਿਤਮ ਆਇਆ ਤੇ ਤਸ਼ੱਦਦ ਆਇਆ ਤੇ ਕਤਲੋਗਾਤ ਆਈ ਤੇ ਖੂਨ ਖਰਾਬਾ ਹੋਇਆ ਪਰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਨਿਮਰਤਾ ਆਈ ਹਲੀਮੀ ਆਈ ਪਿਆਰ ਆਇਆ ਮੁਹੱਬਤ ਆਇਆ ਪੈਰਲਲ ਲਾਈਨ ਨੈਵਰ ਮੀਟਸ ਈਚ ਅਦਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਪੈਰਲਲ ਲਾਈਨ ਕਦੇ ਵੀ ਆਪਸ ਅੰਦਰ ਮਿਲਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਇਦਾਂ ਹੀ ਬਾਬਰ ਔਰ ਬਾਬੇ ਕੇ ਪੈਰਲਲ ਚੱਲਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਆਲਮਗੀਰ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਭਾਣਾ ਵਰਤਾਇਆ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸ਼ੇਰ ਕੀਤਾ ਭਾਈ ਜੈਤਾ ਸਿਰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਰਾਏ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ 10 ਜੱਗਿਆ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਦਾ ਚਸ਼ਮਦੀਦ ਗਵਾਹ ਹੈ ਵੈਸਾਖੀ ਉਸ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਕਰਮ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕੁਦਰਤ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਹੈ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਐਵਰੀ ਐਕਸ਼ਨ ਹੈਜ਼ ਇਟਸ ਇਕੁਅਲ ਐਂਡ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਯਾਦ ਇਕੁਅਲ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੰਨ ਜਾਂਦੇ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਹੋਇਆ ਤੇ ਵੈਸਾਖੀ ਪੁਰਬ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਰੱਬ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਟੁਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਣਮਨੁੱਖੀ ਤਸੀਹਤ ਤਸ਼ੱਦਦ ਦੇ ਕੇ ਵਕਤ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਵੱਲੋਂ ਉਸ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀ ਆਉਣੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਦਾ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਔਰ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿਸਾਖੀ ਪਰਬ ਦਾ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਾਨੂੰਨੇ ਕੁਦਰਤ ਮੁਤਾਬਕ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਨਾ ਆਲਮਗੀਰ ਰੋਕ ਸਕਿਆ ਤੇ ਨਾ ਜਹਾਂਗੀਰ ਰੋਕ ਸਕਿਆ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਇਸ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਜਦੋਂ 5 ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਚਣਾਉ ਕੀਤਾ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਚਨ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ 80,000 ਦਾ ਮਜਮਾ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ 80,000 ਬੰਦੇ ਦਾ ਇਕੱਠ ਹੋਇਆ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਲਿਖਿਆ
भी किसी का घट भी हो सकता किसी का वध भी हो सकता पर मैं जिहड़ियां मेरे को लिखता मौजूद ने उहदे आधार ते कहिंदा भई 80,000 का इकट्ठ इकट्ठा होया ते सतगुरु श्री गुरु गोबिंद सिंह महाराज मंच ते आए तो जो कुछ होया हुण आपां इहदों अगली गल करिए बाकी तो सब कुछ तुसीं सुणिया वै पढ़िया ही है पर हाले कुछ ऐसा बाकी है जिहड़ा रह गया है वह मैं तुहाडे नाल साझा करां ये तो यह नहीं समझना कि मैं पूरे का पूरा इतिहास ही सुना सकता बंदे का एक जीवन भी पूरा लग जाए तो गुरु का एक कौतक भी नहीं विचार सकता सतनाम श्री वाहे आप ही ने आस्था चैनल के उत्ते जो इंडिया में चलता है इतने पता नहीं चलता कि नहीं चलता आनंद मूर्ति गुरु मां जी के प्रवचन श्रवण किए ने किए हो बहुत अच्छा बोलते हैं पढ़े लिखे वेल एजुकेटेड वो एक दफा अमेरिका गए 18 दिन का उन्होंने टूर से उन्होंने 18 दिन अंदर जपजी साहब की कथा की अच्छा बोलते हैं सियाने ने सब सिख सुन सिख संगत सुन वास्ते आईया उन्होंने पिछे जे चाप साहब की भी कथा की सुनने वाली बहुत अच्छी कथा की आई है अप्रीशिएट है बहुत अच्छी कथा की जिस दिन 18वें दिन उन्होंने पवन गुरु पाणी पिता माता तत् महत्ता श्लोक पढ़िया जिन्हें नाम ते आया गैम शकत काल नानक से मुख जले केती छुट्टी नाल कहा ते आके चुप कर गए एक दो पल छे चुप कर गए ते उन्हां दीआं अखां विच अथरू डगे गए अथरू आ गए दिल भर आया हुण जिहड़े सामने मोहरे बैठे संसारियां दे उत्ते इस गल दा प्रभाव पिया थोड़ी देर बाद जदों ताकत मिली बोलण जोगे होए अखा खोलिया दो थ्रू डिगे साफ किए तो उन्होंने अपने मुख से एक वचन कहा कहते हैं गुरु नानक के प्यारे हो मेरे को समा ही 18 दिन का सी मेरे को वक्त ही 18 दिन का सी ते मैं 18 दिन अंदर जपजी साहब की कथा करने का यत्न किया पर मेरा यह विश्वास है कि 18 जीवन भी अगर कोई मनुख जपजी साहब की कथा करता रहे तो वह नहीं कर सकता आख सतनाम श्री मस्कीन जी ने अपने जीवन अंदर 6 दफा जपजी साहब की कथा की जो 7वीं दफा उन्होंने कथा करने की जो ऑपरचुनिटी मिली तो उन्होंने इनकार कर दिया कहते नहीं प्यारे हो हाले भी वो बात नहीं कही जा रही जी जपजी साहब की पवित्र बाणी अंदर है मैं अपने जीवन अंदर 2 दफा जपजी साहब की कथा की हुण तीसरी दफा करदा ही आ नहीं पै रहा क्योंकि जो कुछ असीं गुरु ग्रंथ जो जपजी साहब के अंदर है वो समझ तो परली बात है इसलिए मनुख फिर भी कुछ ना कुछ कहने का यत्न करता है गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने विसाखी कौतक को कुछ कहना मैं चाहे अल्पमतीय का तो बिल्कुल नहीं बनता पर क्योंकि तुसा मंच के उत्ते बिठाया है इसलिए गुरु की गल मैं थोड़े नाल साझी कर रहा नहीं तो अपनी भी ये अंदर असमर्था ही है कि असं सतगुरु जी के किहड़े कौतक का विचार करिए पर अज आप करना है जो गुरु साहब जी ने 5 प्यारे चुने और उन्होंने अमृत की दात दी अमृत की दात देने वेले उन्होंने कुछ रहता और ग्रहता संबंधी सावधान किया रहता और ग्रहता श्रवण करने वास्ते मैं संगत विचों बहुत सज्जना पुरशा ने भी आख्या कहते भाई साहब जी बहुत अच्छा किया जिहड़ा तुसीं इस टॉपिक नूं संगत नाल साझा कर रहे ते सब तो ज्यादा खेचड़ और तकलीफ जो पुठा मास खाने की गल आएगी उदो होनी है पहलियां 2-3 तक तुसीं सारे ने सुखियां ही सुन लैनी मैनूं भी पता है जो स्टेज पर बैठे हुई है ना जेब बंदा हाथ पा के रुमाल कढ़न लगा है कि डालर कढ़न लगा सानू इन्ना भी पता लग जाता है यह तजर्बा जो पुठा मास खाण की रहत की गल ग्रहत की गल होनी उदो सारे ने खड़े हो जाना सचेत हो जाना पर पहलिया भी तेरे सुन लो गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने जो अमृत तैयार किया 5 चीजा उठिया हुई पंच प्रवान की मर्यादा चली पहली पातशाही ने की आख्या से आप सारे जानते हो पंच प्रवान पंच प्रधान इतने भी 5 चीजा एक बाटा गोल दूसरा वो अंदर पानी तीसरा वो अंदर पताशे चौथा वो अंदर खंडा ते पांचवी वो अंदर पानी ये 5 चीजा मिलके ये अमृत तैयार होया पानी और पानी का समेल अमृत तैयार करने वास्ते बाकी सारिया चीजा बाटा किस गल का उसको संभालने वास्ते पानी तरल चीज है उसको संभालने वास्ते कोई ना कोई चीज चाहिए जिवें कुंभे पत्ता जल रहे जल में कुंभ ना होए घड़े के अंदर ही पानी संभालिया जाता है प्यास पानी ना मेरी एक एक गल ध्यान सुनो प्यास पानी ना बुझनी है संभाल घड़े की भी चाहिए
प्यास पानी नाल गुजनी है, संभाल घड़े की भी चाहिए है। असीं तुसीं पिंडां दे रहण वाले हाँ, घड़े नूं धुप आ जाए तो सियाणियां दादियां मावां सस्सा की कुड़ियो यह घड़ा चक के छावे कर दिओ, धुप आ गई है। क्यों भाई? घड़े की संभाल। हुण जे कोई बंदा कहे कि मैं घड़े की संभाल नहीं कर रही तो खिमा करना, फिर पानी भी उहदे विचों तैनूं तत्ता ही मिलेगा। इसलिए वो जो बाटा लिया सी ना गोल, एक उंदी कड़ाही जिहनूं कुंडे लगे हुंदे ने, कुंडियां वाली नहीं, बिल्कुल उत्तों राउंड गोल, यह तेरे यूनीवर्सल होने का संकेत है। फिर तू सारी सृष्टि के विच रहना है ते सृष्टि तो अलग नहीं। ये अंदर पाई हुई पानी, पानी प्रतीक है निम्रता। पानी तुसी 100 फुट उच्ची टंकी ते भी बन दिओ, बूस्टर नाल तुसी चढ़ा दिओ, पंप नाल तुसी चढ़ा दिओ, पर जदों उस नूं खोलोगे तो नीवे पासे नूं जाएगा। ए अमृत छकण वाले, एक तो तू अमृत की संभाल करनी है, ये बाटा प्रतीक है इस गल का। तू यूनीवर्सल है, सारे संसार विच विचरण वाला है, तू एक खिते का नहीं, तू एक मकान विच रहण वाला नहीं, तू एक थां ते रहण वाला नहीं, तू जिथे भी जावेगा तू यूनीवर्सल हो गया। उहदे अंदर पाणी, तेरे अंदर निम्रता होनी चाहिए है। ए अमृत छकण वाले, तेरे अंदर पाणी वर्गी निम्रता होवे। पर अज अमृतधारियां विच निम्रता देखण नूं नहीं मिलदी। जिन्ना कौड़ा ये बोलते ने उन्ने बेअमृती नहीं बोलते। जो जो बताशे पाए वो मिठास का प्रतीक है। तेरे मुंह चो मिठे बोल निकल जदों भी तू किसी नाल गल करे, प्यार दी गल करे, जे बराबरदियां नाल ते भैणां भरावां नूं, जे छोटियां नाल ते बच्चियां नूं, जे वड्डियां नाल ते बजुर्गां वांगू माता पिता वांगू, जिथे तू यूनीवर्सल है, गोल है तेरा सर्कल, उत्थे तेरे अंदर पाणी निम्रता वास्ते पाया है, बताशे मिठास वास्ते पाए ने, ते खंडा उहदे अंदर भगति ते शक्ति का प्रतीक है। कल्ली भगति होवेगी तू कमजोर हो जावेगा, कल्ली शक्ति होवेगी तू जालम हो जावेगा। ते बाणी इसलिए पढ़ी भी पाणी नाल तेरे तन की सफाई हुंदी रहेगी, ते बाणी नाल तेरे मन की सफाई हुंदी रहेगी। आखो सतनाम। यह पांच चीजा पढ़िया उहदे जो इकट्ठिया कीतिया, ते हुण सतगुरु जी वीर आसन बैठे ते उहनां प्यारियां नूं कहा, तुसीं पंजे जणे खड़े हो, गुरु गोबिंद सिंह महाराज वीर आसन बैठे, चौंकड़ियां मार के समाधि ला के भक्ति करने वाले बड़े ऋषि मुनि बैठे ने संसार उत्ते, पर वीर आसन होने वाला सतगुरु श्री गुरु गोबिंद सिंह महाराज वीर आसन होए, सज्जा गोडा थले खंभा उत्ते हाथ पाया उस बाटे नूं ते मुख तों बाणी पढ़नी शुरू की। बाणी पढ़ी गई, पहलो जपजी साहिब, जपजी साहिब की बाणी मनुख के अंदर भगती भावना पैदा करती। उस तों बाद पढ़िया जाप साहिब, जाप साहिब पढ़िया गया तेरे अंदर शक्ति पैदा होगी, भक्ति ते शक्ति जो खंडे दे राही दोनों पासे, खंडा कहते हैं जिसे दोनों पासे तार होवे, उहदे नाल कृपान नाल अमृत नहीं छकाउणा, हालांकि हजूर साहब कृपान नाल छकाउंदे ने। चलो खंडे बाटे का भाव है कि उहदे अंदर पाणी तेरे अंदर निम्रता, पताशे तेरे अंदर मिठास वास्ते, ते खंडा फेरिया तेरे अंदर भक्ति ते शक्ति का समेल होवे, ते बाणी पढ़ी गई ताकि तेरे अंदर भक्ति भाव पैदा होवे, जाप साहब दे नाल शक्ति पैदा होवे, चौपी दे नाल तेरे अंदर निम्रता आवे, ते सवियां दे नाल तेरे अंदर वैराग आवे, और आनंद नाल तेरे अंदर चढ़दी कला आवे। आखो सतनाम श्री। ये पांच गुण चाहिए ने। जदों दीवान की समाप्ति तो बाद बच्चे कहने ना, आओ साध संगत जी पंजा प्यारियां दे नाम लैके फतेह गजाइए, जरा उन्होंने अगे जो अनिशन लिखे हुए हैं उन्होंने पढ़ता यतन करे। दया धर्म तो पहला मनुख के मन अंदर दया प्रगट होती है, दया धर्म का मूल है, मूल मैंने जड़ साडे हिरदे अंदर पहला गुण दया का आवे, उस तो बाद धर्म आवे, उस तो बाद हिम्मत आवे, उस तो बाद मोकम आवे, उस तो बाद साहिबी आवे। ये पंज बाणियां ने पंज गुण तेरे अंदर पैदा कर दिते ने, ते ओ पंज चीजां की बणिया, बाटा पाणी पताशे खंडा और बाणी। कली बाणी नाम अमृत विच आउंदी है, और पाणी नाल जुड़ी हुई बाणी खंडे बाटे दे अमृत विच आउंदी है। हुणे भाई साहिब जी शब्द पढ़ के गए ने, मेरे मन नाम अमृत पी। भाई सवाल पैदा होंदा है, जे नाम अमृत पीण की गल गुरबाणी विच है ते असीं ते फिर रोज नाम अमृत पी रहे कि नहीं पी रहे? सारे ही पी रहे ने, सारे बाणी पढ़ रहे ने, सारे सुन रहे ने, नाम अमृत ते पीता जा रहा है। जब असीं नाम अमृत पीता है ते फिर खंडे बाटे दे अमृत की लोड़ रहेगी? इसे लिए कई बंदे अमृत नहीं छकते। लो जी असीं ते बाणी पढ़ते हाँ, असीं ते बाणी पढ़ते हैं प्यारे, ते पंक्ति का प्रमाण की देंदे ने, नौ नित अमृत प्रभ का नाम देही मैं इसका विश्राम। परमात्मा का नाम अमृत बाणी पढ़िया साडे अंदर आ गया, फिर बाहरों नहीं लोड़ अमृत छकण दी। तदी तक कई बंदे छकते ने, उन्होंने पता नहीं कि बाहरों भी लोड़ है खंडे बाटे की अमृत की। क्यों लोड़ है बाहर? मेरा शरीर पंजा तत्तां
का बनिया तुहाडा भी सारे का पंजा तत्ता का बनिया इहदे अंदर धरती आकाश हवा पानी अग्नि यह हर किसी नूं लगे ने मैनू भी यह लगे ने तुहाडे भी उही लगे ने चीटी ते कुंचर अस्तूला सारिआं नूं इह मटीरियल लगा किसी नूं थोड़ा किसी नूं बहुता जिवें कोई बच्चा एक बुरकी नाल रज जांदा है पर साडे वर्गे बंदे नूं अठ परौंठे चाहीदे ने तां रजदा है मटीरियल ते उही आटे दी है ना रोटी रोटी ते उन्नी है मटीरियल इको ही आई है सारिआं नूं लगा पर थोड़ा बहुत हो सकदा है धरती आकाश पानी अग्नि ते हवा यह साडे अंदर पंज चीज़ां ने बाहरों में पानी क्यों पीने क्यों पीने बाहरों पानी साडे अंदर मिट्टी है धरती है मिट्टी के मकानों में क्यों रहने हो साडे अंदर हवा है बाहरों साह क्यों लेने वो प्यारे जब अंदर सब कुछ है तो बाहरों लैण नाल ही साडा जीवन है इहदा नाम अमृत नाल बाहरों खंडे बाटे का अमृत ही सानू खालसा बनावेगा आखो सतनाम श्री वाहिगुरु इसलिए अंदरले अमृत नाल बाहरले अमृत का तालमेल बैठेगा ता ही असी ना अमृत और खंडे बाटे का अमृत जिकल जो सानू खालसा बनाउण अंदर सहायता करता है यह पंजे ही तत् साडे तुहाडे अंदर ने पर बाहरों पानी पी के अंदरले पानी नाल साडा तालमेल पैंदा मैं एक मिसाल दें जून जुलाई के महीने जेठ आड़ियां धुप्पां अंदर नलकियां का पानी उतर जाता है पता है असी तुसीं